बैक टू माय चैनल एंड इट्स माय नीस बर्थडे। और रात के 12 बजने वाले हैं और हम लोग अभी टीवी देख रहे थे और मेरी नेफ्यू वगैरह भी आए हुए हैं। तो आई जस्ट थॉट कि चलो स्टार्ट कर लेते हैं व्लॉगिंग का। केक काटने वाले हैं और बहुत छुप के मैं बाहर आई हूँ कि मैं उसके लिए थोड़ी बहुत क्लिप वगैरह बना सकूँ व्लॉग के लिए। और आई थिंक शी इज़ एक्सपेक्टिंग कि हाँ ठीक है रात को केक वेक कटेगा। मैंने अपनी तरफ से बहुत कोशिश की कि हाँ उसको हिंट ना लगे, बट स्टिल आई एम कंफ्यूज कि उसे पता है या नहीं पता है। बट हाँ लेट्स सी, जस्ट वी आर ट्राइंग कि हाँ उसका बर्थडे सुपर बहुत सुपर भी कहते हैं ना कि सुपर वाला अच्छा वाला बर्थडे जाए उसका। क्योंकि हमेशा वो इससे पहले अपने घर होती थी तो एज़ यूजुअल नॉर्मल होता था। तो इवन दिस टाइम आई एम ट्राइंग कि उसका बर्थडे सुपर मस्त वाला हो। तो अभी मैंने थोड़ी बहुत प्लानिंग करी है। अभी केक वेक कटेगा उसके बाद लेट्स सी नेक्स्ट डे का क्या प्लान होता है। और यू गाइस कीप वॉचिंग एज यू। और इनफैक्ट दिस इज़ द टाइम कि मुझे बिलीव नहीं होता कि वो अभी इतनी बड़ी हो गई है कि चलो ठीक है फाइन होता है ना कि हाँ ममा वाला फीलिंग एंड इमोशंस ऑल दैट। तो मेरे मन में हमेशा से वो चीज़ें रहती है। ऑल्दो मैं खुद ममा बन चुकी हूँ मिष्टी की, तो उसके लिए तो हमेशा ही रहती है। तो शी इज़ माई ऑलवेज फेवरेट बेबी, मेरा बच्चा, मेरा कुच्ची पुच्ची यू कैन से। और लेट्स सी कि उसका बर्थडे मैं बहुत अच्छे सेलिब्रेट कर पाऊँ। एंड लव यू बेटा, लव यू सो मच, लव यू लाइक एनीथिंग। आई कैन डू एवरीथिंग फॉर यू, यू नो दैट। एंड स्टे ब्लेस्ड, लव यू, हैप्पी बर्थडे। फ्लैशबैक। सब्र नहीं है इस लड़की को, मिर्ची देखो सब्र नहीं है। ये भी है, ये देखती थी यार। ये मेरी अम्मा ना पहले मेरे माथे पे बैठे रहती है। क्या मंगाया है, क्या है, क्या ये क्या लाई हो तुम? हिंट है वैसे, मेरे को पता था। क्या है ये? क्या यार तूने सब इसकी खुशी तो देखो। वो पहले रेडी बैठी। इसकी खुशी तो देखो, देखो। पहले रेडी खड़ी बैठी। She is always ready, हाँ। राज इसको तो देखो, इसको पता था इसको घर क्यों बचे। यार मेरी पुटरों को भी बना दो वीडियो। मैं बना दूंगा। चलो इसको पकड़ो। रुको ओए छुटकी। वो ऐसे आप करिए, रुक जाओ। Yes, dibbly dibbly do. चलो और रुक जा मुझे फोटो खींचने दे। फटाफट कट करो। फोटो खींचने दे, पकड़ एक मिनट, एक मिनट रुक जा। सेम तो वीडियो बना। उल्टा है, सीधा बनाया। उल्टा है। हमारे पास ऑप्शन नहीं था यार। कैसे गीत गाने में लगी है भाई साहब, खतरनाक है तेरा गीत। हैप्पी बर्थडे टू यू, हैप्पी बर्थडे डियर शालू, हैप्पी बर्थडे टू। हाउ शी इज हैप्पी, हाँ खुदी का एक्साइटमेंट तो देखो। मेरी मिस्टी को तो देखो, कह रही है ऐसे कैसे मेरे को कैसे छोड़ दिया तुमने। दिस इज टू मच। मुझे सब पता है
छत से पूछ रहा हूँ यार तुमने ऐसा कर ग्रीन टी दे दो टू मच भाई को तुम्हारा पेट अभी भी टायर्ड है ये बहुत था ये मान यार ये तो होना चाहिए था शुभम ने कर दिया ऐसे करके डालना था इसका तो अच्छा बता तेरे को पता था तेरा केक कटने वाला है 12 बजे ये हमारा रिचुअल है कि 12 बजे केक काटते हैं, भले अगले दिन ना काटे, हम काटते 12 बजे केक। और मैं इंस्टाग्राम पे फिल्टर लगा के बैठा था मैसेज कि उधर कुछ तो खुड़बुड़ हो रहा है कि मेरे को वीडियो बनाऊंगी अपने बहन की। वो क्या कहते हैं उसको फिल्टर लगा के बैठा हूँ। अच्छा डांस काय को भाई हाय इट इज़ नेक्स्ट डे एंड हम लोग सब फटाफट तैयार हो रहे हैं, घूमने जा रहे हैं। घूमने पता नहीं कहाँ रहे बट यस हम लोग कहीं ना कहीं निकलने वाले हैं। और खाना वाना बना लिया और खा भी लिया। शी इज़ बर्थडे गर्ल फुल तैयारी शारी में है। बाकी मिलती हूँ मैं शाम को आपसे। जब हम निकल गए हैं रेडी होके, हम जा रहे हैं EOT एडवेंचर पार्क। हमारे घर से नियर बाई वही है, सो हम वहीं जा रहे हैं बिकॉज और जगह तो जा चुके हैं। वैसे EOT भी जा चुके हैं बट अब वहाँ नए और भी ऑप्शंस आ गए हैं, तो हम सोच रहे थे वहीं चले जाते हैं। असली पार्टी तो हम रात में करेंगे घर पे, है ना? रॉक ऑन असली पार्टी हमारी रात को होगी घर पे। कॉर्न फायर करेंगे हम घर पे आज। लेट्स सी वो तो नहीं पता बट हाँ रात को भी हमारा पार्टी होने वाला है। पूरी प्लानिंग है हमारी। हाँ घर पे आज वो क्या बने, तंदूर बनाने की। वो बनता नहीं बनता वो तो बात की बात है बट हाँ तो पता चल ही जाएगा आपको हमने क्या किया क्या नहीं किया। अभी हम जा रहे हैं और मिष्टी मेरी बड़ी खुश हो रही है। मिष्टी भी जा रही है, ये इंडोर गेम्स देखेगी क्योंकि आपको उस पे तो दी भी नहीं जा सकती। वो जो टी टॉप कोर्स होता है बाकी चीजों पे बोटिंग कर सकते हैं हम यस दीदी को ले जाके। लेकिन मिष्टी भी राज ने boating मुझे करेगी। स्ट्रिक्टली मना किया कि बोटिंग नहीं करना है बिकॉज मिष्टी है। उसको मेरी टेंशन नहीं, उसको मिष्टी की ज्यादा टेंशन। अरे वो पता है पहले हमारे साथ आ रहे थे, फिर पता है क्या कहते हैं, मैं वहाँ क्यों जा रहा हूँ, तुम्हारे लिए थोड़ी जा रहा हूँ, मिष्टी के लिए जा रहा हूँ। तुम डूब भी रहोगे तो तुम्हें नहीं आऊंगा बचाने में। वो लिटरली ऐसा बोल रहे थे। फिर हमने कहा बचाने ही नहीं आओगे तो क्यों आ रहे हो हमारे साथ। फिर हमने छोड़ दिया। यू स्टे एट होम। फिर उनका काम भी था तो हमने सोचा कोई बात नहीं, आप काम कर लो, फिर हम नेक्स्ट प्लान करेंगे। छोटी बच्ची आ रही है। Just be honest, I've been in my head. Reinforce my walls with all these hypotheticals. When it comes to you, no one really compares. But I'm scared and I'm nervous. I don't wanna get hurt anymore. I don't want nobody else. You know that you're fine as hell. I got ahead of myself. Finishing races and never begin. I don't want nobody else. You know that you're fine as hell. I get ahead of myself. Keep on telling myself, don't rush. It's a little crush. Don't need to worry about it. Don't need to figure it out. Don't rush. It's a little crush. Just let go. Don't need to figure it out. Don't rush. It's a little crush. Don't worry about it. Don't need to figure it out. Don't rush. It's a little crush. Just let go. Let it go. Need to figure it out. Making time, not taking it to clear my doubts. Cleared out all the clutter, I'm no longer seeing clouds. Yeah, you deserve much better. You deserve much better. And I deserve a chance at new love. I don't want nobody else. You know that you're gonna tell. I got ahead of myself. Finishing races will never begin. Later that same evening.
छुपा के रखा है जिसमें राज बियर रखते हैं। अभी उसका बर्थडे केक, ऑन डिमांड केक है ये। अभी नाम उल्टा दिख रहा है ना आपको, अभी थोड़ी देर में सीधा दिखाती हूँ मैं। Lately, I've been lying to myself. No, I need to get some help. Hoping you could save me, baby. Put our pictures on the shelf. Swear I'm over you. Oh well, it's not that easy. to you. Waking up, Happy birthday, all alone. from Nifty. Happy Staying up birthday night and to day. you. All the ये हमारे fun. फोटोग्राफर हैं। Can't help myself. और I need me to be whole again. रील के लिए Thought you were the piece missing from अब फोटो there. You're not the one. थोड़ा आपका कौन No, no. You're not the one. No, no, no. I'm moving on. Admitting we're done. That's what you got me thinking lately. Lately. What you got me thinking. What you got me thinking. What you got me thinking. Lately, I've been trying to fix the mess. Get myself up out of bed, but I'm feeling empty. Maybe I need to try something else. Get you out of my head. You can't save me. Waking up in this place all alone. Staying up night and day on the phone. You're not the one. ये नेक्स्ट डे का हमारा ये काम था, तो अभी मुझे सफाई करनी है। ये काम हुआ कल। अरे यार